कल एन माँ पता हो गया साइकिल मोड़ते हैं सारे घर भी मर्द कहना मेरा भिरा भी कहना मेरा घर वाला भी कहना हाँ वो आते सा कुछ धमकियाँ नहीं तेने उन्हें क्या जाता को मरवा सके तुसा जरा वीडियो भर तुसा केरी वजह वास्ते भरे वे सबको तो पता कहना सारी भरी गई है और सारी आवाज़ गुरबत है या कर मजबूर है सारी आवाज़ बाहर निकली है तो वाला सारी आवाज़ की कोई पहचान नहीं थी वजीर आला तक मैं आवाज़ देनी पिया मेहरबानी थी वजे मेरे को कोई तहफ़ुज़ देता वजे मेरे को हम दुनिया में को मारन तक तैयार है मेरे छोटे बच्चे मेहरबानी करो मैं मोहम्मद नहीं करिया मेरे को तहफ़ुज़ देता वजे मेरे बालन को भी मरे मेरे घर वाले को भी मरे मेरे भिरा को भी खतरा है असा केदे वञूं क्या कर सकूं मेहरबानी करे हुकूमत मेरे को निरान तहफ़ुज़ करे मेरे को अपनी जगह ते मेरे को महफूज रखो मेहरबानी करो।